आर्मी के एक कैंप में बहुत तेज वर्षा हो रही थी और सभी सैनिक एक खतरनाक मिशन की तैयारी कर रहे थे, जिसमें मेजर विक्रम, जो कि उनका नेता था, अचानक उसे कैंप के बाहर एक आदमी दिखाई देता है। पहला सैनिक बोलता है, देखो वहाँ कोई अलग व्यक्ति है। दूसरा सैनिक बोलता है, क्या यह कोई दुश्मन है? मेजर विक्रम बोले, आराम से, नहीं, हमारे बीच कोई दुश्मन नहीं है, चलो हम देखते हैं उसे क्या चाहिए। मेजर विक्रम उस अजनबी आदमी के पास जाते हैं और वह योगी दिखाई पड़ रहा था। उनके लंबी दाढ़ी थे और आंखें चमक रही थी। योगी हंसते हुए बोलता है, नमस्ते मेजर विक्रम, मुझे पता है आप और आपके सैनिक एक महत्वपूर्ण मिशन के लिए तैयार हो रहे हैं। मेजर विक्रम परेशान होकर बोलता है, आप कौन हो और आपको हमारे मिशन के बारे में कैसे पता है? योगी मुस्कुराते हुए बोलता है, मैं एक भविष्यवक्ता हूँ और मेरे पास ज्ञान की अद्भुत शक्ति है। वरदानी वर्षा के बारे में सुना है? वरदानी वर्षा यह क्या है? योगी बताते हैं, वरदानी वर्षा वह रहस्यमयी वर्षा है जिसको प्राप्त होता है उसे अद्भुत शक्तियाँ मिलती हैं। यह शक्तियाँ आपको आपके मिशन के लिए बहुत लाभदायक साबित होंगी। मेजर विक्रम बोलता है, कैसे हम इस वरदानी वर्षा को प्राप्त कर सकते हैं? यह काम आसान नहीं है। वरदानी वर्षा को प्राप्त करने के लिए आपको अपनी वीरता, साहस और निष्ठा का परिचय देना होगा, वरना यह वर्षा आपको बड़ी भारी परेशानी में डाल सकती है। मेजर विक्रम और उनके सैनिक वरदानी वर्षा के खोज में निकल पड़ते हैं एक जंगल की तरफ। जंगल में रात हो गई थी और वर्षा भी पड़ रही थी और अलग अलग से जीव जानवर दिखाई दे रहे थे। बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा था। पहला सोल्जर बोलता है, मेजर यह कौन सी जगह है? हम कहीं फंस जाएंगे तो? मेजर विक्रम बोलता है, हमें हार नहीं मानना होगा, हमारी शक्ति और हमारी एकता हमें यहाँ से निकलने में मदद करेगी। सभी सैनिक चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार थे। तभी वहां पर वही योगी प्रकट हो गए और वह बोले, ध्यान दे, वरदानी वर्षा इसी जंगल में छुपा हुआ है। तुम्हें उसके पास जाकर विश्वास और निष्ठा से बारिश में नहानी होगी। मेजर विक्रम उस झरने में जाकर नहाते हैं। अचानक से पानी चमक उठती है। उसके बाद वह वर्षा रुक जाती है और सूरज दिखाई देता है। सभी सैनिक मेजर को देखकर चकित हो जाते हैं और उनमें अलग ही जादू दिखता है। मेजर विक्रम बोलते हैं, हमने वरदानी वर्षा प्राप्त कर लिया है। यह शक्तियाँ हमारे लिए वास्तव में वरदान है। मेजर विक्रम और सभी सैनिक दुश्मन के कैंप पे जाके हमला कर देते हैं, क्योंकि उनके पास जादुई शक्ति भी थी, जिसके कारण वो विरोधी सैनिक को हरा देते हैं। मेजर विक्रम बोलते हैं, दोस्तों अब हमें न डरने की आवश्यकता है न विचार करने की। हमारी वरदानी वर्षा और साहस हमें जरूर जिता देगी। और वह सब जीत जाते हैं। फिर योगी बोलते हैं, तुम लोगों ने अपने साहस और निष्ठा का परिचय दिया। वरदानी वर्षा का उपयोग तुमने सही तरीके से किया। आज से यह जंगल और वरदानी वर्षा हमारे राज्य के रक्षक बन गए हैं। मेजर विक्रम हाथ जोड़ के बोलते हैं, स्वामी आपकी कृपा से हमारे पास यह अद्भुत शक्तियाँ हैं। हम इनका उपयोग हमेशा अच्छे काम के लिए करेंगे। योगी जी मुस्कुरा कर बोले, तुम्हारे साहस और निष्ठा को देखकर मुझे विश्वास हुआ है कि तुम इन शक्तियों का इस्तेमाल अच्छे से करोगे। जय हिंद। और योगी जी गायब हो जाते हैं। तो बच्चों, कहानी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। और इसी तरह की मजेदार कहानियां देखना चाहते हो तो नीचे सब्सक्राइब बटन को जरूर दबाओ। चलो जल्दी से दबाओ। दबा दिया?